कितनी गलियां, कितने रास्ते, कितने लोग, कितने चेहरे, और इन्हीं रास्तों पर चलकर कितने बचपन जवानी में ढले, कितने दिल धड़के। मगर उनका क्या, जिन्हें इन रास्तों ने कभी कबूल ना किया, किसी नजर ने कभी पलट कर नहीं देखा। कहते हैं कुदरत कभी किसी को नामुकम्मल नहीं बनाती। ये हम हैं जो अलग अलग